अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मंसूर टीवी 103 में खुशामदीद। आज ये हमारे पास मोबाइल है क्यू मोबाइल i8 आई। ये इसका मॉडल चेक कर सकते हैं। इसका मसला ये है कि ये इसका जो बैटरी कनेक्टर है वो नहीं है। ये आप देख सकते हैं, इसका बैटरी कनेक्टर नहीं है। तो पहले किसी ने लगाने की कोशिश की, इसके 2 पॉइंट बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं। यहाँ पर है ही नहीं, हमने इसको लगाना है और उसका नया जैक भी लगाना है। तो ये इसका नया जैक है, ये आप देख सकते हैं। ये इसका जैक है, ये हम इसको लगाएंगे बैटरी कनेक्टर को, और ये जो 2 पॉइंट इसके बंद है वो भी उसको चलाएंगे। चलें दोस्तों, इसको चलाते हैं, आप लोगों को दिखाते हैं ये कैसे करना है। ये इनको रीशोल्ड करते हैं दोस्तों। तो पहले जैक लगाते हैं, फिर उसको जो पॉइंट है वो निकालते हैं। ये जो पॉइंट इसके आ रहे हैं, ये दोनों यहाँ पर आ रहे हैं। ये देखो दोस्तों, ये यहाँ से आ रहे हैं, ये इसके पॉइंट हैं। तो हम इधर से इसको बनाएंगे। 2 पॉइंट कोई नहीं। इसको हम ये लगाते हैं बैटरी कनेक्टर। बड़े हाथ हो जाना। आज हमने हीट गन के बगैर ये बैटरी कनेक्टर लगाया, ताकि आप लोगों को पता चले कि ऐसे भी लगाया जा सकता है। वीडियो बना के कर ले पहले। ये दोस्त देख सकते हैं आप दोस्तों कि यहाँ पर हम इसको जंपर लगाएंगे, इनको रीशोल्ड करते हैं थोड़ी सी पेस्ट लगाकर। लें दोस्तों, इसका जो जंपर है वो हमने लगा दिया। ये जो इजाफी है इसको कट कर देते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं दोस्तों, इसका जंपर हमने लगा दिया। तो चलें इसको ना बैटरी लगा कर ना चेक करते हैं। तो इसको मुकम्मल बोर्ड में फिट करके
ये जैम्परों के ऊपर हमने ना गम लगा दी ताकि ये शॉर्ट वगैरह ना हो। तो इसको अब मुकम्मल फिट करते हैं। सादा फैल जाते हैं। चलें दोस्तों, इसको सप्लाई पे लगाते हैं, लगा कर चेक करते हैं। ये आप देखें दोस्तों, ये चल गया सारा। ये देख लें, टच वगैरह भी सारा काम कर रहा है। अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर किया कीजिए, ताकि मेरी हौसला अफजाई हो ऐसे मोबाइलों के मतलब जो भी मुझे इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँ। और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके।